मेरे हाथों में दो दो राइफल है, राइफल है, राइफल है। जो ना नाचे वो भी नाचे जैसे माइकल है, माइकल है, माइकल है। चटा दिया शिमला से जा कुल्लू से मंगा के जॉइंट पिला दिया, हाँ पिला दिया। भोलेनाथ से मिलने की इच्छा थी, ले मिला दिया। लेके आए बारात हथियारों के कारखाने में, कानपुर की चोटी के पिस्टल को बेहाने में। लेके आए बारात हथियारों के कारखाने में, कानपुर की चोटी के पिस्टल को बेहाने में। कटे सीना है धोखा न देगी, मिस फायर का यारों को मौका न देगी। जब चढ़ जाएगी तो सीधी जान ही लेगी। बिगड़े शेरों का जत्था आ गया बारात में, अब धाएं धाएं गोलियां चलेंगी खैरात में, चलेंगी खैरात में। हो रहा समा रंगीन, बाकी खाली कारतूसों के जो लौंडे हैं शौकीन। जी भर के उठा लें, भरी पड़ी है जमीन, भरी पड़ी है जमीन। राइफल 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 पिस्टल की नोक पे हाय होके कोक पे जिसको भी चाहा ठोक दिया। जो उड़ता था हवा में उसका चलना भी रोक दिया। दरोगा भी ना चाहता कल नागिन सा नाच, नागिन सा नाच। यारों को जिसने था गलती से टोक दिया। आके भिड़ ले जिसमें दम, पीछे ना हटते हैं हम। पूरे परमाणु बम कर दे फेल सबका टंटा। हमसे बदमाशी जी, हमसे बदमाशी अजी घंटा। अजी घंटा।